अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट जाहिद नवाज़ पंजाब कल्चर के साथ हाजिर हूं। तो उम्मीद करता हूं आपको पिछली वीडियो हमारी पसंद आई होगी। आज की वीडियो हमारी है हार्वेस्टर के बारे में मालूमात। पंजाब में गंदम काटने के लिए हार्वेस्टर इस्तेमाल होती है, मुंजी काटने के लिए हार्वेस्टर इस्तेमाल होती है, और भी काफ़ी दानेदार फसलें ऐसी हैं जिनको काटने के लिए हार्वेस्टर इस्तेमाल की जाती है। तो आइए हम चलते हैं हार्वेस्टर की तरफ और वहाँ का ड्राइवर जो हार्वेस्टर का ड्राइवर है उससे मालूमात देते हैं कि ये कितने की है और ये कैसे इस्तेमाल होती है। लेकिन जाने से पहले नए आने वाले तमाम दोस्तों को गुजारिश है कि हमारा आप चैनल यूट्यूब चैनल पंजाब कल्चर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो मिलती रहें। ओके, थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम। जी भाईजान, ये क्या चीज़ है, आप इस बारे में हमें ज़रा बताएं। ये फीएट मशीन है, हार्वेस्टर। थोड़ा ऊंचे बोलें। फीएट हार्वेस्टर है ये। हार्वेस्टर है। हाँ। इसके इस्तेमालात बताएं भाई, क्या क्या किस किस काम आती है ये? हार्वेस्टर है ये, कटाई करती है झोने की, मक्की की, गंदम की, अच्छा, और मटरी की, छोलों की। तो एक दिन में ये कितने एकड़ कर लेती है? मुंजी जो है एक दिन में तकरीबन 20 एकड़, गंदम है जो तकरीबन 30 एकड़। मतलब एक दिन में ये कटाई कर लेती है। कटाई कर लेती है। और इसका तरीकाकार क्या है, मतलब कहाँ ऐसे बताएं ज़रा कहाँ पे? ऐसे बराबर चलती है ज़मीन। ये वाला ऐसे चलता है? हाँ, ये वाला चलता है, ये वाला। अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक। तो चलाते खुद आप हो या कोई और ड्राइवर है? ड्राइवर। तो इसका गियर वगैरह का क्या सिस्टम है? 4 गियर है इसके, वो स्टीयरिंग के सामने पड़े। और इसका मालिक आप ही हो? नहीं, मालक और है, मुलाजिम। अच्छा अच्छा। तो मतलब ये इस तरह की कितने की मिल जाती है एवरेज? तकरीबन इसके तरह की 40 लाख की, 35 लाख। ये नई का रेट है या यूज़ में? सेकंड है। इधर पाकिस्तान में नई नहीं मिलती? ये रिकंडीशन होते बात है। अच्छा, नई मिलती नहीं यहाँ पे? नहीं है। अच्छा अच्छा। तो इसमें मतलब कौन कौन सी फसल आप इससे काटते हो आराम से? ये दानेदार जितनी फसल सब काटी जाती है। मसलन? मुंजी, कनक, मक्की, मटर, बरसीन। अच्छा अच्छा। होता है बरनौला। ये तो ये किस तरह आपको काम मिलता है? ऐसे ये रोडों पे चले जाओ, किसी आदमी के पास चले जाओ, ले देते हैं। मतलब ये ज़मींदार जैसे हो गए वो आपसे किस तरह रब्ता करते हैं? जैसे मशीन आई खड़ी है, कुछ जिम्मेदार आएगा, पूछेगा ये फसल कटाने से बाद डील हो अच्छा जाती है। अच्छा, ठीक हो गया ठीक हो गया। तो ये पेट्रोल पे या डीजल पे है? डीजल पे। तो एक एकड़ पर ये कितना डीजल खा जाती है? 15 लीटर, 12 लीटर, 13। एक एकड़ पे? हाँ, एक लीटर। अच्छा, गंदम पे खाती है 8 लीटर, 9 लीटर। तो ये रूटीन में आप एक एकड़ के कितने पैसे लेते हैं? 3035। अच्छा अच्छा, ठीक हो गया। तो इसके थोड़े से बताएंगे कि भाई ये पार्ट्स कुछ चीज़ें बताएं, ये क्या क्या है? ये कटर है। थोड़ा ऊंचे बोलें सर। ये कटर है। अच्छा जी। मशीन है, टायर है, सब पीछे एक्टिव है। कौन सा मॉडल है जी? 90 मॉडल है। 90 मॉडल? हाँ, फिएट? फीएट। इसका नहीं, नंबर क्या है? नंबर इसका नहीं होता। जैसे वो ट्रैक्टर का होता है 450, ये वो इसका कोई है? 3650। अच्छा, फिएट 3650। 3650 इटली की। तो इसकी हॉर्स पावर वगैरह भी होती है कोई? हाँ, 115। 115 हॉर्स पावर है। ठीक हो गया। ये गियर है इसका, ये लीवर है कंट्रोल, अच्छा, ये स्टीयरिंग है। तो इसकी स्पीड कितनी थी रोड पे चलने की? इसकी स्पीड है 25 की। पर इससे ज़्यादा नहीं है? अच्छा अच्छा। तो आप कितने अर्से से चला रहे हैं ये? तकरीबन मुझे सन 2003 से मैं चला रहा हूँ। ठीक हो गया। तो इसके मालिक कहाँ होते हैं? मालिक इसके पीछे का। कहाँ उनका घर, मतलब भाई? चौकाड़ा में। तो यहाँ फिर आप रहते कहाँ पे, इधर आप कहाँ इधर आते हैं? ऐसा आदमी के पास आए हैं 12 दिन। अच्छा अच्छा, ठीक हो गया। जी सर, तो भाईजान ये जब सीज़न हो फुल कटाई का तो कितना कमा लेती है? 10 से 11 लाख कमा लेती है। अच्छा जी। 5-6 लाख खर्चा निकल जाता ड्राइवरां दा, मशीन का तेल दूल टुट डालना। ठीक है। 4-5 लाख मालिक में बात। चलो ठीक। भाई आप अपना पैगाम देना चाहें आवाम के लिए भी, किसी ने काम कराना तो उसके बारे में ज़रा? काम कराना है जो रब्ता करे, नंबर हमारा ले लें। नंबर आप बता दें। 0344
1648 433। अच्छा, ठीक हो गया सर, थैंक यू, मेहरबानी जी। दोस्तों, तो आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी? हमने कोशिश की है कि पंजाब में एक बड़ी मशीन है जो फसलों में इस्तेमाल किया, तो आपको दिखाई जाए, आपको उसके बारे में बताया जाए। ये वाहिद मशीन है जिसका जो कम से कम जो महीने का ना कम से कम 6 से 7 लाख रुपए बचाती है, जो मतलब उसकी जो खालिस जो उसका नफ़ा है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो हमारी बहुत पसंद आई होगी। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी रोज़ आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। इसी के साथ अल्लाह हाफ़िज़।